Today we are going to discuss Kirchhoff's current law, commonly known as KCL. It will help us to analyze circuits and it will help us to find the unknowns of a circuit that include current, voltage and power. KCL will be used to analyze these unknowns of a circuit. First of all, we will discuss what is a circuit. A circuit is an interconnection of electrical devices. Different electrical components are connected together to form a loop or a mesh, and different components are connected together to form a circuit. To apply KCL in our circuits, we must know what is a node, because KCL is applied at different nodes. Node is an electrical junction of two or more devices. A junction between two devices, like as you can see in this circuit, the point A is a node, point B, C and D in first circuit. These are the common points. They have same potential, and the potential at a node will be same. This is you can take it as a property of a node, that the potential at node is same. In the second figure, you can see that the shaded area is the complete shaded area is a node. For example, the ground, the C point that includes 6, 7, 5 and 8 points. These all points are connected to the same point, so this is a node. The next thing that you should know to apply KCL or KVL is a loop. A loop is a closed path formed by tracing through an ordered sequence of nodes without passing through any node more than once. अगर आप एक नोड से चलें और सीक्वेंस में नोड वन से उसके कंसेक्यूटिव साथ वाले नोड को और फिर इस तरह नोड्स को ट्रेस करते हुए वापस पहले नोड पे आएंगे तो आप एक लूप बना सकते हैं, जिस तरह आप देख सकते हैं इस सर्किट में भी तीन लूप्स बने हुए हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये पॉइंट एक नोड है, ये भी एक नोड है, ये भी एक नोड है और ये कंप्लीट एक नोड है। तो अगर आप इस नोड से यहाँ आएँ, यहाँ से इस नोड पे आएँ और वापस पहले नोड पे आएँ तो ये एक लूप बन रहा है। इसी तरह ये भी एक लूप है, और अगर आप इस नोड से इस पे आएँ और इस पे इस नोड पे और इस नोड से तो वापस पहले नोड पे आएंगे तो ये कंप्लीट नोड बन सकता है, कंप्लीट लूप बनेगा। तो इसके अंदर मैक्सिमम थ्री लूप्स बन सकते हैं। जो फर्स्ट लॉ इज बेस्ड ऑन द प्रिंसिपल ऑफ कंजर्वेशन ऑफ चार्जेस। KCL states that the algebraic sum of currents entering a node is zero at every instant. The other definition can be the sum of the currents entering a node equal to the sum of the currents leaving the node. आम लफ्जों में हम ऐसे कह सकते हैं कि एक नोड है, उसके अंदर जितना करंट, जितने चार्जेस एंटर हो रहे हैं, तो अकॉर्डिंग टू लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ चार्जेस उतने ही चार्ज उससे लीव भी होंगे। The amount of the current entering a node must be equal to the amount of the current leaving that node. This is the simple case. KCL की एक example देखते हैं। ये एक circuit बना हुआ है, इसके अंदर पहले तो हमने KCL apply करने से पहले हम nodes अपने mention करेंगे कि कितने nodes बनते हैं। इस circuit के अंदर तीन nodes हैं, एक node A है, node B और node C। तो node mention करने के बाद हम KCL इक्वेशन लिखेंगे, जितने नोड होंगे उतनी इक्वेशन बन सकती हैं, और हम जो वी कैन हम तो मैं एक एडप्शन ले लेता हूं कि जो एंट्रिंग करंट है मैं उनको पॉजिटिव लूँगा और लिविंग करंट्स को मैं नेगेटिव लूँगा। तो इस एडप्शन को मद्देनज़र रखते हुए हम हर नोड के ऊपर जो करंट एंटर हो रहा है उसको प्लस साइन में ले लेंगे और जो लीव कर रहा है उसे नेगेटिव साइन में ले लेंगे, और तीन नोड इक्वेशन बनेंगी जो कि इस तरह हैं। नोड ए के ऊपर दो करंट लीव कर रहे हैं, आई वन भी लीव कर रहा है, आई टू भी। तो सम ऑफ करंट्स हमने इज इक्वल टू ज़ीरो लेना, तो माइनस आई वन माइनस आई टू इज इक्वल टू ज़ीरो। नोड बी के ऊपर आई वन एंटर हो रहा है
i3 and i4 are leaving and i5 is also entering. So i1 is positive, i3 is negative, i4 is negative, i5 is positive, and this algebraic sum is equal to 0. Similarly, at node C, i2 plus i3 plus i4 minus i5 is equal to 0. यानी कि ये आखिरी नोड सी के ऊपर आप देख रहे हैं i2 भी एंटर हो रहा है, i3 भी एंटर हो रहा है, i4 भी एंटर हो रहा है, और i5 नोड सी से लीव कर रहा है, तो वो नेगेटिव होगा, बाकी तीनों ऐड होंगे, और इन सब का इन तीनों का सम क्या हो जाएगा, इज इक्वल टू 0. आगे एक हमारे पास एग्जांपल है, वो कहते हैं कि इसी सर्किट में फॉर एग्जांपल i1 इज इक्वल टू 4 एम्पेयर, i3 इज इक्वल टू प्लस 1 एम्पेयर एंड i4 इज इक्वल टू 2 एम्पेयर. i2 एंड i5 आर अननोन एंड वी हैव टू फाइंड दैट. इक्वेशन 1 को यूज करते हुए माइनस i1 माइनस i2 इज इक्वल टू 0. i1 हमारे पास नॉन है 4 एम्पेयर, माइनस i2 इज इक्वल टू 0 एंड i2 इज इक्वल टू माइनस 4 एम्पेयर. सिमिलरली इक्वेशन यूजिंग इक्वेशन नंबर 3 वी कैन फाइंड द अननोन i5 एज i2 i3 एंड i4 आर नॉन टू अस. We can put the values of i2, i3 and i4 and i5 comes minus 1. अब हमारे पास सारे करंट्स i1, 2, 3, 4, 5 आ चुके हैं. तो अगर हम प्रूव करना चाहें कि क्या वाकई ये ठीक है, तो हम नोड बी की इक्वेशन ले लेते हैं. i1 माइनस i3 माइनस i4 प्लस i5 इज इक्वल टू 0. इस इक्वेशन में सबकी वैल्यूज पुट करेंगे i1, 3, 4, 5 की, तो 0 इज इक्वल टू 0. 4 एम्पेयर माइनस 1 माइनस 2 माइनस 1 इज इक्वल टू 0. 4 माइनस 4 इज इक्वल टू 0 एंड 0 इज इक्वल टू 0. इन दिस वे यू कैन सी के सी एल कैन बी यूज टू फाइंड द करंट एट डिफरेंट नोड्स.